Thank you, King of Glory. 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 Worship your name, Lord. Worship your name, Lord. Worship your name. Worship your name, Lord. Worship you, worship you. Exalt you, exalt you, exalt you. Glorify you, Lord. Worship you, magnify you, Jesus of Nazareth. Jesus, Jesus of Nazareth, Jesus of Nazareth. Thank you, you are King of Glory, Lord. We worship your name, Lord. We worship your name. We worship your name. Lord, we worship you. Lord, we magnify you, magnify you, magnify you. Lord, we exalt you, exalt you, exalt you. Hallelujah, hallelujah. Lord, we lift up your holy name. We lift up your holy name. Lord, we lift up your holy name. Lord, we lift up your holy name. Lift up your holy name. Lift up your holy name. Jesus, King of Glory, we lift up your holy name. Jesus, King of Glory, we lift up your holy name. Jesus, King of Glory. Jesus, King of Glory. Jesus, King of Glory. Hallelujah. King of Glory. Oh, King of Glory, blessed King of Glory. Blessed, blessed, blessed King of Glory. Hallelujah. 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 धन्यवाद हो, धन्यवाद, धन्यवाद हो, धन्यवाद हो, हालेलुया। तेरे नाम की महिमा करते हैं खुदावन, धन्यवाद देते हैं तुझे, हालेलुया। धन्यवाद देते हैं, धन्यवाद देते हैं। लॉर्ड वी ब्लेस यू, लॉर्ड वी लिफ्ट यू अप, लॉर्ड वी लिफ्ट यू अप, वी लिफ्ट यू अप लॉर्ड, लॉर्ड वी लिफ्ट यू अप। King of my life, I crown thee now. Thine shall the glory be. Lest I forget thy thorn-crowned brow, lead me to Calvary. Lest I forget Gethsemane, lest I forget thy love for me, lead me to Calvary. Hallelujah. Hallelujah. Lord, we thank you. Lord, we thank you for your holy blood. Thank you for your holy blood, Lord. लॉर्ड, तेरे लहू के साए के नीचे आते हैं, पवित्र लहू से हमें धोइए आज की सुबह खुदावन जी। लॉर्ड, वी कम फॉर मिकवा, वी कम फॉर तवीला, हालेलुया, वी कम टू बेद इन योर ब्लड लॉर्ड, अफ्रेश। लॉर्ड, वी कम
for the cleansing in the word of the Lamb. Lord, the fountain of your word cleanses us. Thank you for the fountain of your word, Lord. Thank you for the flowing water. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you. King of glory. Thank you, King of glory. King of glory. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Bless your name, Lord. Bless your name, bless your name, bless your name, bless your name. Lord, I bless your name, bless your name, bless your name. Lord, I praise your name, praise your name, praise your name, praise your name. Lord, we glorify you, glorify you, glorify you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, we come in your presence through the blood on the cross. Lord, through the blood on the cross, through the blood on the cross, through the blood on the cross. Lord, through the blood on the cross. Lamb of God, Lamb of God, Lamb of God, Lamb of God. Lamb of God, Lamb of God, Lamb of God. Lamb of God, Lamb of God, Lamb of God. Holy, holy Lamb of God, Lamb of God, Lamb of God. Precious, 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 worthy. Precious, precious, worthy Lamb. Precious, precious, worthy. Precious, precious, worthy, worthy. Precious, precious, worthy. Precious, precious, worthy, worthy. Precious, precious, worthy. Precious, precious, worthy, worthy, precious, precious, worthy. Precious, worthy, precious, worthy, Lamb of God. Hallelujah, hallelujah. Worthy, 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 worthy. Worthy, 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 worthy. Worthy, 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 worthy. Worthy, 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 worthy Lamb, worthy Lamb. Precious Lamb, worthy Lamb, precious Lamb, worthy. Precious Lamb, worthy Lamb, precious Lamb, worthy. Precious Lamb, worthy Lamb, precious Lamb, worthy Lamb. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Worthy, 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 worthy. Precious, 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 precious Lamb. Hallelujah, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, Jesus of Nazareth. Thank you, King of glory. Thank you, King of glory. Thank you, King of glory. Thank you, King of glory.
Thank you, Lord. Thank you for your blood, Lord. Thank you for your blood. खुदावन तेरा धन्यवाद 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 हो। पवित्र लहू की जय हो, पवित्र लहू की जय हो। वी ब्लेस यू लॉर्ड, हालेलुया। वी मैग्निफाई यू लॉर्ड, वी मैग्निफाई यू, मैग्निफाई यू, मैग्निफाई यू, मैग्निफाई यू। वी गिव यू प्रेज, गिव यू प्रेज, गिव यू प्रेज, गिव यू प्रेज, गिव यू प्रेज। Lord, draw the hedge of the blood around us. Lord, keep us under the shelter of your blood. Keep us under your sacred wings, Lord. Lord Jesus, precious Lord Jesus. Precious Lord Jesus, precious Lord Jesus, keep us under your blood, Lord. Lord, I pray for the canopy of the blood of the Lamb. Lord, like a garment, let the blood of the Lamb wrap us around. Hallelujah. Lord, I give praise, I give honor, I ascribe strength and virtue to the blood of the Lamb. Thank you for the sacred blood. Thank you for the holy blood. Thank you for the sacred blood. Holy blood, holy blood, holy blood. Thank you for the precious blood. Flawless, impeccably pure blood of the Lamb. He offered his own blood, not on the altar made by human hands, neither in the sanctuary that men made, but in the real sanctuary which is in heaven. He offered his own precious blood. The only high priest who entered the heavenly sanctuary. No earthly high priest could ever enter into the heavenly sanctuary. And this glorious high priest entered the heavenly sanctuary with his own blood. No priest could have gone with his own blood. But this high priest entered the heavens with his own blood. Hallelujah. He poured out on the mercy seat and he obtained eternal salvation. People of all nations, people of all ages, people of all times, all cultures, all generic pools. Therefore, whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Whosoever shall call upon. That's how simple redemption is become now. And this is our high priest who accomplished this absolutely daunting task. Hallelujah. He bought a redemption. And he is the author of eternal salvation. Hallelujah. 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 Lord, we thank you for your blood. तेरे लहू की जय जयकार करते हैं स्वर्गीय पिता, तेरे पवित्र लहू की जय जयकार हो। हालेलुया। पवित्र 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 लहू की जय जयकार। हालेलुया। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू यीशु मसीह। मैं तेरे जलाली लहू से अपने वजूद को धोता हूँ,
तेरे जलाली खून से अपने आप को धोता हूँ, तेरे जलाली खून से खुदा मैं तेरा जलाली खून तेरे इन लोगों पे छिड़कता हूँ जो ऑनलाइन है, इनमें से एक एक के ऊपर तेरा जलाली खून छिड़कता हूँ, तेरा जलाली खून छिड़क देता हूँ, तेरे जलाली खून में एक एक को छिपा लीजिए, जलाली लहू से धो दीजिए खुदावन जी, जलाली लहू में एक एक को छिपाइए खुदावन, हालेलुया। प्रभु जी हमें एक्सक्यूज मी, हमें ब्लड से माफ कीजिए, अ फ्रेश लॉर्ड, अ फ्रेश इन अ न्यू वे, मार्क अस इन द ब्लड, मार्क अस लॉर्ड इन योर ब्लड, हालेलुया। लॉर्ड मार्क अस इन योर ब्लड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। हालेलुया, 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 थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, तेरा धन्यवाद हो, हालेलुया। खुदावन हम आपका धन्यवाद करते हैं। लॉर्ड आई प्रे दैट एज वी मेडिटेट ऑन योर वर्ड ब्रीफली, खुदावन तू अपने वर्ड से, हालेलुया, हालेलुया, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू लॉर्ड, thank you Jesus, Jesus, thank you Lord। मैं प्रभु यीशु मसीह के वचनों में से कुछ बातें आपके सामने पढ़ता हूँ, हालेलुया। एक्चुअली ये यीशु मसीह का सबसे पहला सर्मन है, हालेलुया, सबसे पहला संदेश यीशु मसीह का ये है, सुनिए, जिसे हम पहाड़ी उपदेश कहते हैं और बी एटीट्यूड कहा जाता है, या सर्मन ऑन द माउंटेन। ये सर्मन फिफ्थ चैप्टर मत्ती की इंजील में शुरू होता है, सिक्स और सेवन्थ में एक ही मैसेज कंटिन्यू करता है। बाइबल के अंदर जो चैप्टर डिवीजन है, जो अध्याय बनाए गए हैं, ये ओरिजिनल टेक्स्ट में अध्याय नहीं है, ये थर्ड सेंचुरी में बनाए गए हैं थोड़ा कन्वीनियंट बनाने के लिए। बाइबल में हर एक पुस्तक एक फ्लो की तरह है, जैसे एक धारा बहती है, उस धारा की तरह एक पुस्तक बहती है, उसकी जो अध्याय है, चैप्टर डिवीजन है, ये बाद में की गई है। तो यीशु मसीह का सर्मन जो है पहाड़ पे, वो कंटिन्यू हो रहा है। मैं आपको बीच में लेके चलता हूँ, उसके सात अध्याय,
उत्पत्ति के 7 अध्याय, सॉरी मत्ती के 7 अध्याय और उसके 25 वचन से, देयरफॉर आई से अनटू यू, टेक नो थॉट फॉर योर लाइफ, व्हाट यू शैल ईट, व्हाट यू शैल ड्रिंक, नॉर येट फॉर योर बॉडी, व्हाट यू शैल पुट ऑन. इज नॉट द लाइफ मोर देन मीट एंड द बॉडी मोर देन रेमेंट. 26 वर्स, बिहोल्ड द फाउल्स ऑफ द एयर, दे सो नॉट, नीदर डू दे रीप, नॉर गैदर इन टू बार्न्स, येट योर हेवनली फादर फीडेथ देम. आर दे नॉट मच बेटर देन दे? आर ई नॉट मच बेटर देन दे? विच ऑफ यू बाय टेकिंग ए थॉट कैन एड 1 क्यूबिट इन टू हिज स्टैचर? एंड वाई टेक ई थॉट फॉर रेमंड? कंसिडर द लिलीज ऑफ द फील्ड, हाउ दे ग्रो, दे टॉयल नॉट, नीदर डू दे स्पिन. And yet I say unto you that even Solomon in all his glory was not arrayed like one of these. Hallelujah. यीशु मसीह मत्ती रचित सुसमाचार 7 अध्याय के 25 वचन से लेकर अगर आप पढ़ते जाइए, मैंने अभी आपके लिए पढ़ा है 28 वचन, अब 29 पढ़ता हूँ. And yet I say unto you that even Solomon in all his glory was not arrayed like one of these. Wherefore, if God clothed the grass of the field, which is today and tomorrow is cast into the oven, shall he not much more clothe you, O you of little faith? Therefore take no thought, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or wherewithal we shall be clothed. Hallelujah. 32 vachan, for after all these things do the Gentiles seek. For your heavenly Father knoweth that ye have need of all these things. सुनिएगा ध्यान से वचन. यीशु मसीह एक बहुत डायनेमिक टीचिंग दे रहे हैं. यीशु मसीह अपने शिष्यों को ये कह रहे हैं कि तुमने चिंता नहीं करनी. यीशु मसीह सिखा रहे हैं, डू नॉट वरी. हालेलुया. चिंता नहीं करनी, ये यीशु मसीह की आज्ञा है. आप जितने लोग सुन रहे हो, मैं आपको यीशु मसीह का हुक्म दे रहा हूँ. ये मनुष्य का हुक्म नहीं, यीशु मसीह का हुक्म है. यीशु मसीह का हुक्म ये है कि चिंता मत करो. हालेलुया. अगर आप चिंता करते हो तो आप प्रभु यीशु मसीह की आज्ञा को तोड़ते हो, और प्रभु यीशु मसीह की आज्ञा को आप भी वैसे ही तोड़ रहे हो जैसे अदन के बाग में हवा ने यहोवा पिता की आज्ञा को तोड़ा और उस भले और बुरे के ज्ञान देने वाले वृक्ष का फल खाया. आप भी वही पाप कर रहे हो. क्या कहते हैं प्रभु यीशु मसीह? यीशु मसीह 8 कारण बता रहे हैं यहाँ पे कि हमें चिंता क्यों नहीं करनी. 8 रीजन्स जीसस इज गिविंग व्हाई वी शुड नॉट वरी. Number 1 reason, life is more than meat. Verse number 25, जीवन खाने पीने के पदार्थों से कहीं ज़्यादा है. दूसरी रीज़न यीशु मसीह क्या दे रहे हैं? बॉडी इज़ मोर देन रेमंट. Verse number 25, आपकी देह कपड़ों से ज़्यादा कीमती है. आप कपड़ों के ऊपर ज़्यादा वैल्यू प्लेस करते हो, प्रभु कहता आपकी देह ज़्यादा कीमती है. तीसरी बात यीशु मसीह क्या कहते हैं? 3rd reason, मैन ग्रेटर देन मटीरियल. Verse number 25, मनुष्य का जीवन जो है उसकी वैल्यू संसारिक पदार्थों से ज़्यादा है. संसार में जो चीज़ें हैं ना, जितनी भी, उन सब से कीमती है इंसान का जीवन. यीशु मसीह कहते हैं यदि मनुष्य सारे संसार को कमा ले और अपनी जान का नुकसान करे, उसे कोई लाभ नहीं. एक व्यक्ति जो प्रभु को जाने बिना मर जाता है, वो जगत को कमाने से कहीं ज़्यादा बड़ी नुकसान है वो, जो प्रभु को नहीं जानता. हालेलुया. फिर प्रभु क्या कहते हैं? 4th reason, मैन ग्रेटर देन फाउल्स हुम गॉड फीड्स विदाउट देयर लेबर. प्रभु कहते हैं मनुष्य जो है वो पंछियों से भी कीमती है. बर्ड्स जो है ना, बर्ड्स, यीशु मसीह उनकी मिसाल देते हैं. यीशु मसीह कहते हैं वो ना तो बोते हैं किसी खेत में, ना किसी पंछी ने कभी कोई ज़मीन खरीदी होती है, ना उसकी रजिस्ट्री कराई होती है, ना उसकी फर्द होती है उसके पास,
ना किसी पंछी ने आपकी तरह घर डाला है, ना उसके पास कोई गाड़ी वाहन है, ना उसके पास कोई सेकुलर जॉब होती है, ना कोई वो बिजनेस करता है, ना ही उसने अपने लिए बहुत कुछ इकट्ठा करके रखा होता है। उन्हें कौन खिलाता है? स्वर्गीय पिता। यीशु मसीह बहुत गहरी बातें बता रहे हैं। यीशु मसीह बता रहे हैं स्वर्गीय पिता की जिम्मेदारी है आपके जीवन के हर एक पहलू को वो अपने हाथ में लेंगे यदि आप फिक्र करनी छोड़ेंगे। मैं क्रिश्चियनों को देखता हूँ, ये शिक्षा है ही नहीं उनके पास। उनके चेहरे पे 12 बजे हुए हैं, पैसे के पीछे गधे की तरह दौड़ रहे हैं। अब दिन शुरू हो गया, अब पैसे की तलाश शुरू कर देंगे, जैसे संसार के लोग करते हैं जो जीविते परमेश्वर को नहीं जानते। हालेलुया। यीशु मसीह कहते हैं, क्या कहते हैं प्रभु यीशु मसीह? कहते हैं ये लेबर नहीं करते पंछी, स्वर्ग का परमेश्वर इनकी सुधि लेता है, इन्हें प्रोवाइड करता है। सबसे बड़ा प्रोवाइडर है यहोवा। हालेलुया। हिज नेम इज एक्सक्यूज मी हिज नेम इज यहोवा याहिरा, प्रोवाइड करने वाला परमेश्वर। हालेलुया। और पांचवा वचन क्या है? पांचवी बात क्या कहते हैं? क्यों हमें वरी नहीं करना चाहिए? 8 रीजन है यहां पे। पांचवा रीजन है, वरी कैन नॉट चेंज योर बॉडी, वर्स नंबर 27। ना तो आप काले बाल को सफेद, ना सफेद को काला कर सकते हो, ना 1 इंच अपना कद बढ़ा सकते हो। वरी करने से आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, यह शैतान की ओर से है। बहुत सारे क्रिश्चियनों का भी ये हाल है, वरी। आप क्या जानते हो प्रभु को भाई? कौन सी निजात आपने पाई है? आप भूल गए? आप यीशु मसीह की देह खाते और लहू पीते हो? आपने पवित्र आत्मा के सरोवर से अमृत जल चखा है? पवित्र आत्मा का बपतिस्मा पाया है? आप यीशु मसीह की बदन से बहे जलाली लहू से शुद्ध किए गए हो? भूल जाते हो कि आपको वो निर्मल जल से धोता है? आप संसार की तरह नहीं हो, तो फिर क्यों संसार की तरह जीवन जीते हो? क्या कहता है प्रभु यीशु मसीह? छठा रीजन क्या है? मैन बेटर देन प्लांट दैट डू नॉट वरी अबाउट क्लोदिंग। वो किसकी मिसाल दे रहा है? वो मिसाल दे रहा है लिली, रोजेज की, गुलाब के फूलों की, और डेजीज की, डेफोडिल की, टूलिप की, खूबसूरत फ्लावर्स की, पौधों की। कहता देखो इनका टेक्सचर, ये कपड़े पहनाए हैं यहोवा ने इन्हें अलग अलग रंग के। ये ऐसा फैब्रिक संसार तैयार नहीं कर सकता, टेक्सटाइल इंडस्ट्री नहीं बना सकती अभी तक। आपने देखा कभी मरीन लाइफ को, ओशन के अंदर कितनी खूबसूरत मछलियां होती हैं? क्या पैटर्न है उनकी बॉडी पे, कलर पैटर्न, इतने जबरदस्त ग्राफिक्स कौन सा कंप्यूटर डिजाइन कर सकता है? कौन उन्हें क्लोद कर रहा है? यहोवा, यहोवा। हालेलुया। आपको मालूम ये जो दुनिया जिसकी बात यीशु मसीह कर रहा है, पंछियों की बात करता है, फूलों की, पेड़ पौधों की बात करता है, जानवरों की बात करता है, ये वरी नहीं करते। दे डू नॉट वरी, दे जस्ट बिलीव देयर क्रिएटर। उनको एक इनर इंट्यूशन है। हालेलुया। प्रभु कहता है यशाया नबी की पुस्तक के वसीला से कि एक गधा अपने स्वामी की खुरली को पहचानता है। गधा जो है वो अपने स्वामी की खुरली को पहचानता है, और परमेश्वर कहता है मेरी प्रजा गधे से भी गई गुजरी है। आपका जीवन बिल्कुल संसार के लोगों की तरह है, चिंता करते हो, आपके चेहरों पे शिकन होती है, दौलत के पीछे आप दौड़ते हो गधे की तरह, दौलत, मनी मनी मनी, फिर आप अपने आप को प्रभु के बंदे कहते हो। जीवन अशांति से भरा होता है, संसार संसार की चीज़ों की कामना से भरा होता है, और आप मीटिंगों में भी ऐसी में जाते हो जहाँ पे संसार की कामना, संसार की वासना
कि पूर्ति की जाए यीशु मसीह का नाम लेके। आपको ये देने जा रहा है, आपको वो देने जा रहा है, आपको ये मिलने जा रहा है, आपको वो मिलने जा रहा है। ऐसी ही सभाओं में आप जाते हो। हालेलुया। देखिए प्रभु यहाँ पे 8 रीजन दे रहा है हमें क्यों हमें वरी नहीं करना है। 7वां रीजन है, गॉड्स प्रोविडेंस इज ओवर ऑल क्रिएशन, नॉट ओनली बर्ड्स प्लांट दैट नेवर बाय सेल एंड मैन्युफैक्चर और लेबर। पहले प्रभु कहता है बर्ड्स की, पंछियों की, जानवरों की, पेड़ पौधों के विषय में बताता है, ना बोते हैं, ना काटते हैं, ना खरीदते हैं जाके, ना कोई चीज़ मैन्युफैक्चर करते हैं प्रभु। 26 वचन से 32 वचन के में चलेंगे कि प्रभु बताता है गॉड परमेश्वर की प्रोविडेंस सबके लिए है। 31 वचन, देयरफॉर टेक नो थॉट saying what shall we eat or what shall we drink or wherewithal shall we clothed। ये 3 ख्याल हैं, क्या हम खाएंगे, क्या हम पिएंगे और क्या हम पहनेंगे। 31 वचन में मत्ती 7 के 31 में ये 3 ख्याल हैं जो आपको मनुष्य को पागल करते हैं। इन्हीं के चक्कर में मनुष्य लग, हालांकि उसके पास खाने के लिए, पहनने के लिए और रहने के लिए, जो प्रभु यहाँ पे कहते हैं वी शैल ईट ड्रिंक और क्लोथ, खाना पीना और कपड़ा, ये बहुत है बंदे के पास। लेकिन ग्रीड है इंसान के अंदर, भयंकर ग्रीड है, लोभ है, और आ जाए और आ जाए और आ जाए। ये सबसे पहले मैसेज, पहला मैसेज है यीशु मसीह का। आप पहले मैसेज के ऊपर तो पूरी तरह अमल कर लें। 8वां रीज़न यीशु मसीह क्या देते हैं, वरी इज़ यूजलेस एंड इज सिनफुल एंड मस्ट नॉट बी टॉलरेटेड। ये सिनफुल है। 33 से 34 वचन पढ़ लीजिएगा, बट सीक ही फर्स्ट द किंगडम ऑफ गॉड एंड हिज राइचियसनेस एंड ऑल दीज थिंग्स शैल बी एडेड अनटू यू। अब देखिए कौ क्या कह रहा है यीशु मसीह 6:33 में, मत्ती 6:33 में, पर तुम परमेश्वर के राज्य और उसकी धार्मिकता की खोज करो तो ये सब चीज़ें तुम्हें मिल जाएंगी। समझ रहे हो, मैं लोगों को देखता हूँ कितने वरीड होते हैं, चिंता से ग्रसित होते हैं। छोटी सी प्रॉब्लम आ जाती है जीवन में तो भूल जाते हैं प्रभु की बातें। हालेलुया। मत भूलिए प्रभु के पीछे चलिए, गम चिंतातुर मत होइए। बिजली का बिल आ गया ना बहुत ज्यादा, चिंता क्यों कर रहे हो, जीसस विल टेक केयर। प्रभु के कामों की ओर ध्यान लगाएं अपना, प्रभु की हजूरी को मत छोड़ें। हालेलुया। प्रभु को बिट्रे करके दूसरी तरफ मत भागें। सुने क्या लिखा है यहाँ पे, प्रभु क्या कहता है, प्रभु चिंता की बातें बताता क्या कहता है, क्या करना है हमें, सीक ई फर्स्ट द किंगडम। हमें चिंता नहीं करनी है, हमें राज्य की खोज करनी है। हालेलुया। आज सुबह मैं नए सिरे से खोज कर रहा हूँ परमेश्वर के राज्य की और परमेश्वर की धार्मिकता की। मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये जो राज्य है ना, परमेश्वर का राज्य जिसमें आपको सिटीजनशिप तो मिल गई है, आपके डॉक्यूमेंट्स बन गए इस राज्य में यीशु मसीह के लहू के द्वारा, यीशु मसीह की सलीबी मौत के द्वारा। केवल एक ही ग्राउंड है कि आप इस राज्य के वारिस बने हो, वो है यीशु मसीह की सलीबी मौत। तो जब आप परमेश्वर के इस राज्य के वारिस बना दिए गए हो तो ऑटोमेटिकली आपको इसके बेनिफिट नहीं मिलने वाले। सुन लीजिए ध्यान से, आपको डेली इस किंगडम को खोजना पड़ेगा, इस किंगडम में जीने के लिए। इस किंगडम, आप दुनिया की किंगडम के अंदर जी रहे हो ना, जो जॉब करते हो, जो बिजनेस करते हो, जो कारोबार कर रहे हो, जिस एनवायरमेंट में आप रह रहे हो, उस एनवायरमेंट में आपने अपना सिस्टम बनाया है, कैसे मनी जनरेट करना है, पैसा बनाना है, कैसे अपने जीवन को चलाना है, वहाँ पे तो आप फिट हो, बेबलोनियन सिस्टम है ये। प्रभु कहता है लेकिन ये जो मेरा राज्य है,
इसको डेली खोजना पड़ेगा। राज्य में राजा को खोजना है डेली। और राइचसनेस अंग्रेजी का शब्द है जिसे धार्मिकता लिखा गया है, जिसका मतलब है राइट स्टैंडिंग विद गॉड। राइट स्टैंडिंग का मतलब आपने उस अवस्था में पहुंचना है जहां पे आपका जीवन परमेश्वर के संग बिल्कुल ठीक है, कमी नहीं है कोई, आप धुल गए उसके लहू से, आप रोज रोज शुद्ध हो रहे हैं उसके कलाम से, आपके दिल में उसकी आज्ञाएं स्थापित हैं, आप उसके वचनों पे चलते हो, उसकी आज्ञाओं को मानते हो, उसकी हजूरी में बने रहते हो, प्रभु का आत्मा आपसे बोलता और बातें करता है, यीशु मसीह का लहू निरंतर आपके अंदर बहता है और आपको धोता है और आपके ऊपर परमेश्वर की हजूरी कायम है, तो भाइयों और बहनों ऐसी राइट स्टैंडिंग परमेश्वर के संग, मतलब कोई आपके अंदर इश्यू नहीं है, आप आंखें बंद करते हो, प्रार्थना करते हो, आत्मा में चले जाते हो और पिता आपके संग बातें कर रहा है, आपको पता है इंटरनली कि आपका ऐसा रिश्ता है या नहीं है। कई बार आपको पता लगता है मेरी प्रार्थना बनावटी है, मैंने केवल शब्द बोले हैं, मेरी प्रार्थना कहीं भी गई नहीं, स्वर्ग तक नहीं उठी, पिता के कानों तक नहीं पहुंची, क्योंकि जीवन नहीं है प्रभु के संग समर्पित। तो दो बातें प्रभु कहता है, राज्य की खोज और धार्मिकता, राइट स्टैंडिंग। आपने अपना जीवन राइचसनेस में, राइट स्टैंडिंग में, धार्मिकता में, परमेश्वर के कलाम की आज्ञाओं के अंदर अपने जीवन को एस्टैब्लिश करना है डेली। और डेली ढूंढना किसे है? राजा को, राज्य में। और डेली उन बातों को ढूंढना है, उन आज्ञाओं को परमेश्वर के कलाम की, जिनके द्वारा आपकी लाइफ राइचसनेस में एस्टैब्लिश हो। संसार जैसे काम नहीं करने कि कोई चुनौती आ गई जीवन में तो अन्य जाति की तरह आप चिंता में ऐसे भहकने लग जाओ कि ये कैसे हो गया, मेरे जीवन में ऐसी घटना कैसे घट गई अकस्मात, और फिर आप रिएक्ट करो अन्य जातियों की तरह। ऐसा नहीं करना भाई और बहनों, परमेश्वर पे भरोसा रखिए। यदि आपका वो पिता बन गया है और आप उसके पुत्र बन गए, तो आप जानिए आप बने क्या हैं, अब आपको मिला क्या है, इसकी तो खोज करें जरा। यीशु मसीह बता रहा है, आपको मालूम प्रभु यीशु मसीह ने जब पवित्र आत्मा से भर गया और बपतिस्मा लिया, उससे पहले यीशु मसीह शायद अपने पिता के संग कारपेंट्री का काम करता होगा, वचन में लिखा नहीं है लेकिन वी कैन अज्यूम। लेकिन उसके बाद यीशु मसीह मूव्ड एज अ किंग, वो केवल हुक्म देता है, वो सृष्टि को बोलता है, सृष्टि उसका हुक्म मानती है, समुद्र की लहरों को डांटता है, आंधियों को डांटता है, थोड़े से भोजन को बोलता है और भोजन हजारों को खिला देता है। हालेलुया। मछली को हुक्म देता है, मछली सिक्का समुद्र में पड़ा निगल लेती है, ऊपर आ जाती है, वो कायनात से बोलता है, पानी को बढ़िया दाखरस में बदलता है, आंखें हैं ही नहीं अंधे की आंखें बना देता है, और कहता है जब लाजर मर गया है, उसे चार दिन हो गए हैं, तो कहता है लाजर मर गया है और मैं खुश हूं। पढ़िएगा वचन 11 अध्याय यूहन्ना रचित सुसमाचार, लाजरस इज डेड एंड आई एम ग्लैड, लाजर मर गया और मैं खुश हूं। देखिए किसी की मैयत पे, किसी की मौत पे, मर्ग पे कोई जाए और कहे कि भाई वो बंदा मर गया पर मैं बड़ा खुश हूं, यीशु मसीह ग्लैड है क्योंकि परमेश्वर पिता का जलाल जाहिर होने जा रहा है। हालेलुया। वो जैरस का हाथ शायद पकड़ता है जब जैरस यीशु मसीह घर के पास पहुंचे हैं और लोग स्यापा कर रहे, रो रहे हैं, और वो उसे कहता है केवल विश्वास कर। हालेलुया। आप और मैं विश्वासी हैं भाई और बहनों, आप और मैं वरियर नहीं है, वरी करने वाले वरियर। मैं बहुत से ईसाइयों को देखता हूं, कहते विश्वासी हैं लेकिन होते वरियर हैं। परमेश्वर सब कुछ मुहैया करेगा आपको, चिंता मत करें, उसके संग रिलेशनशिप डेवलप करें। यीशु मसीह मत्ती रची सुसमाचार, जो मैंने आपको वचन पढ़ के बताए, मत्ती 6 के
25 से लेकर 33 तक यीशु मसीह अन्य जाति के लोगों से तुम्हारा जीवन अलग हो, गैर कौमों की तरह मनी मनी पैसा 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 मत करो भाई, फिर तुम्हारे जीवन में अन्य जाति के जीवन में कोई फर्क नहीं है। अपना जीवन जीना सीखो यीशु मसीह से, यीशु मसीह के जैसा जीवन जियो। आप मनी को बहुत वैल्यू देते हो ना, मनी को वैल्यू देते हो, मनी की वैल्यू नहीं है, स्पिरिचुअल चीजों की वैल्यू है। वचन में क्या लिखा है, इफिसियों की पत्री में लिखा है, थैंक्स बी अन टू गॉड हु हैज ब्लेस्ड अस विद ऑल स्पिरिचुअल ब्लेसिंग इन हेवनली प्लेसेस। हालेलुया, हमारे स्वर्गीय पिता का धन्यवाद हो जिसने स्वर्गीय स्थानों में हमें हर तरह की आत्मिक आशीष दे दी है। कहीं भी शारीरिक आशीष की बात नहीं की गई। पढ़ लीजिए वचन, नया नियम पढ़ें पूरा। कहीं कोई बात की गई हो प्रेरितों ने शारीरिक चीज की, उन्हें मालूम है कि स्वर्गीय पिता ने हमें स्वर्ग में हर तरह की आत्मिक आशीष। इफिसियों की पत्री दूसरे अध्याय के पहले वचन पढ़िए, वहां पे लिखा है, स्वर्गीय पिता का धन्यवाद उसने हमें स्वर्गीय मकामों में हर तरह की स्वर्गीय आशीष से बरकत दे दी है। आपका ऊपर स्पिरिचुअल ब्लेसिंग भरमार है, स्पिरिचुअल ब्लेसिंग की। अगर आप उसके राज्य को खोजेंगे और धार्मिकता वाला जीवन, परमेश्वर के संग राइट स्टैंडिंग होनी चाहिए आपकी। अगर आपने कोई गलत काम किया, पाप किया, अधर्म किया, आपकी राइट स्टैंडिंग नहीं रही, टूट गई राइट स्टैंडिंग, तो अपनी परमेश्वर के संग राइट स्टैंडिंग एस्टैब्लिश करें और राजा के पीछे पीछे रहें, दुनिया दुनिया की चीजों के पीछे नहीं, तो सब चीजें तुम्हारे पीछे पड़ेंगी। मैं अपने जीवन की गवाही देता हूं, मैं कहीं भी चला जाऊं, धन दौलत संसार की हर चीजें, यश कीर्ति गरिमा सम्मान मेरे पीछे भागा आता है जहां भी मुझे प्रभु ले जाए, क्योंकि मैं अपने जीवन में इन चीजों की खोज नहीं करता। मैंने अपने जीवन में निर्णय लिया है कि मैं डेली 24/7 30 डेज अ मंथ 365 डेज अ ईयर अपने जीवन के पल पल छिन छिन केवल यीशु मसीह के चेहरे की तलाश करूंगा, उसकी किंगडम, उसके राज्य के पीछे भागूंगा। ये जो किंगडम है, ये जो राज्य है, इसमें आप ऑटोमेटिकली नहीं जीते, आप जीते हो बेबलोनियन सिस्टम में, आप मिस्र के राज्य में जीते हो, संसार के संग चिपके हुए हो, आप संसार के जैसे काम करते हो, संसार का वैल्यू सिस्टम आपका, जैसे दुनिया के लोग चलाते हैं अपना जीवन, वही जीवन शैली आपकी है, उन्हीं की तरह आप चलते, उन्हीं के बीच में रहते, उन्हीं की तरह सारे काज विहार करते हो, रीति रिवाज परंपराएं सब कुछ करते हो, तो कैसे आप राज्य में जी रहे हो? किंगडम अलग है, परमेश्वर का राज्य अलग है, किंगडम के अंदर जीने वाले लोगों की सोच अलग है, उनका दर्शन अलग है, उनकी जीवन शैली अलग है, उनका वैल्यू सिस्टम अलग है, वो अलग ढंग से जीते हैं, वो अलग चीजों को वैल्यू देते हैं। प्रभु यीशु मसीह बता रहा है अन्य जाति के लोग ये काम करते हैं। पढ़ लीजिए मत्ती रची सुसमाचार, जो सेक्शन मैंने लिया, यीशु मसीह कहता है अन्य जाति के लोग चिंता से जकड़े रहते हैं, अन्य जाति के लोग परेशानी से भरे रहते हैं, अन्य जाति के लोगों को समस्याएं दबा के रखती हैं, अन्य जाति के लोग दौलत के पीछे भागते हैं, संसार के कूड़ा करकट के पीछे भागते हैं। यीशु मसीह कहता है तुम मेरे पीछे भागो, संसार की चीजें तुम्हारे पीछे भागेंगी। He is saying all the things that you crave for, that you desire, they will chase you down. They will hunt you wherever you will go, blessing will chase you. Because you are a God chaser, because you are a pursuer of his presence, because you don't worry, you don't live like the worldly people, you don't place value on the worldly system, you place value on a higher system. Hallelujah! So, Parmeshwar supernatural law activate kar deta aapke jeevan mein.
पूरा ब्रह्मांड, हर एक बरकत ब्लेसिंग आपके पीछे पीछे भागती आएगी। हालेलुया। आपको मालूम, वरी करना, चिंता करना, ये वरदान है शैतान का। शैतान वरदान देता है लोगों को चिंता करने का। जब तक आप चिंता करेंगे तब तक आप प्रभु को जानने नहीं पाएंगे। मैंने आपको बताया, वरिंग इज यूजलेस एंड सिनफुल एंड मस्ट नॉट बी टॉलरेटेड। आपको वरी करना छोड़ना है, चिंता करना। सुनिए, क्यों छोड़ना है? सबसे पहली बात, क्योंकि ये सिनफुल है, और अगर आप वरी करेंगे तो आपके अंदर डर पैदा होगा। समझिए, आपके आगे होगा डर पैदा, और डर के आगे शैतान है, जीत नहीं है। केवल फियर ऑफ गॉड, जो यहोवा का डर है, उसके आगे जीत है। जो ये डर है ना, वरी का डर, इसके आगे मौत है। सुनिए ध्यान से, आप वरी करना छोड़ें। क्यों? क्योंकि ये सिनफुल है, ये सिनफुल है, प्रभु की दृष्टि में पाप है चिंता करना, और ये आपके अंदर डर पैदा करेगा। दूसरा काम ये क्या करेगा? ये आपके अंदर बीमारियां पैदा करेगा। आपको मालूम, बहुत सारे लोगों के अंदर हल्की सी अगर रिपोर्ट आती है ना डॉक्टर की, तो वो ट्रिगर करती है, ऐसा इमोशन ट्रिगर होता है उनके अंदर, उनकी बॉडी ऐसे एंजाइम केमिकल प्रोड्यूस करना शुरू कर देती है फियर की वजह से, तो वो बीमारी बनने लगती है अंदर, जो होती भी नहीं है। वरी के कारण, डर के कारण आप बोरो करते हो ट्रबल, दूसरों से ट्रबल बोरो करते हो, खरीदते हो वरी करके, चिंता करके। आप उन चीजों के ऊपर मनन करते हो, जब डर आएगा ना आपके अंदर, शैतान वो चीजें लेके आएगा मेडिटेट करने के लिए, जो चीजें कभी घटेंगी नहीं। मैं एक पुस्तक पढ़ रहा था बहुत साल पहले यूएस में, एक साइकोलॉजिस्ट की, वो लिख रहा था कि 99.8% जिन चीजों के लिए बंदा वरी करता है वो कभी होती नहीं है, वो रैशनल नहीं होती, वो इरैशनल फियर होते हैं इंसान के। तो आप उसके ऊपर ब्रूड मत करें, मेडिटेट मत करें। अगर आप वरी नहीं करेंगे तो वरी आपके लिए पैदा करेगी ट्रबल। वरी करने से, जैसे विश्वास करने से, आप विश्वास करते हो और विश्वास का वचन बोलते हो तो जीवन पैदा होने लगता है, चंगाई पैदा होने लगती है, छुटकारा पैदा होने लगता है, बरकतें फ्लो करने लगती हैं। आप विश्वास करते हो और वचन बोलना शुरू करते हो। इसी तरह जब आप वरी करना शुरू करेंगे, चिंता से भर जाएंगे, चिंतातुर हो जाएंगे, तो मालूम क्या होगा भाई और बहनों, आप ट्रबल, आप मुसीबत, परेशानी, बीमारियां, रोग और मौत पैदा करेंगे। हालेलुया। एक ऐसा बर्डन आप बारो कर लेंगे, अननेसेसरी बर्डन बारो करेंगे, उधार लेंगे, अगर आप चिंता करेंगे। अगर आप चिंता करेंगे, एक ऐसे वजन के नीचे आ जाएंगे, भार के नीचे, जो लोगों को प्री मच्योरली मार देता है। आप अपनी मेंटल और फिजिकल हेल्थ का सुइसाइड करेंगे अगर आप वरी करेंगे। एक चिंता करने वाला व्यक्ति ऐसे व्यक्ति की तरह है जो किसी मुर्दे की कब्र को खोदता है। मुर्दे की कब्र को खोदता है। चिंता करने से आप अपना समय अननेसेसरी वेस्ट करते हो और उन चीजों पे मन लगाते हो जो वर्थलेस हैं। चिंता आपके विश्वास का ठग है, चिंता विश्वास को ठगती है, चिंता आपकी शांति को ठगती है, चिंता आपके अंदर स्वर्गीय पिता के ऊपर जो भरोसा है अंदर, उसको ठग लेती है और स्वर्गीय पिता के चेहरे के आगे मिस्ट क्रिएट कर देती है, धुंध आ जाती है, आपको स्वर्गीय पिता का चेहरा दिखाई नहीं देता। चिंता से आप दूसरे लोगों के जीवन में भी स्टम्बलिंग ब्लॉक,
पत्थर डालेंगे आप, ठोकर के पत्थर। चिंता करने वाला व्यक्ति कंटेजियस होता है। जितने लोग आपके संपर्क में आएंगे, आप उन्हें चिंता करने की बीमारी देंगे, लोग आपसे लेंगे वो बीमारी। चिंता करना परमेश्वर का अनादर है, चिंता करना परमेश्वर का अनादर करना है और परमेश्वर की आज्ञा को तोड़ना है। एंग्जाइटी जो है ना, एंग्जाइटी ओवर व्हाट इज नथिंग टुडे एंड लेस टुमारो इन व्यू ऑफ फेथ। आप एक अनजाने डर के लिए फ्रेट एंड फ्यूम कर रहे हो और परमेश्वर के वचन से बाहर चले जाते हो आप। वरी वरी करने से क्या होता है, चिंता करने से, वरी करने से आप ट्रबल को एंटीसिपेट करते हो। आप आशा रख रहे हो कि मेरे जीवन में समस्या आएगी आएगी। क्यों? क्योंकि आप चिंता कर रहे हो, उन्हें अपनी ओर अट्रैक्ट कर रहे हो, उन चीज़ों को, बुरी चीज़ों को। चिंता करने से आपके अंदर टॉर्मेंट होगा। टॉर्मेंट समझते हैं आप? चिंता आपको डराएगी, रात को नींद नहीं आने देगी, आपको बुरे बुरे ख्याल ख्वाब आएंगे। ये टॉर्मेंटर हैं। मत्ती रची सुसमाचार में लिखा है कि एक बहुत फिराक दिल इंसान था जिसका किसी ने कर्जा देना था, बहुत ज़्यादा कर्जा देना था, जैसे मान लो 1 करोड़ रुपया देना था। तो वो व्यक्ति दे नहीं सकता था, तो उस अमीर आदमी ने उस व्यक्ति को बुलाया और उसको बोलता है, जा मैं तेरा कर्जा माफ़ करता हूँ, तू आराम से जी, आराम से सोना, तेरा कोई कर्जा नहीं, इट्स सब कैंसल। तो वो व्यक्ति बड़ी खुशी से वहाँ जाता है, लेकिन उस व्यक्ति ने किसी इंसान से मान लो 500 रुपया लेना है, उसका 1 करोड़ माफ़ हुआ है, उसने किसी से 500 लेना है। जिससे उसने 500 लेना है वो उसको पकड़ लेता है गले से और उसको पुलिस के हवाले करता है और उसको जेल में डलवा देता है। जिसने उसका 500 देना वो जेल में चला गया, इसका 1 करोड़ रुपया माफ़ हो गया। तो आपको मालूम क्या हुआ? किसी ने जाके उस धनी इंसान को ये बात बताई, धनी इंसान को बहुत क्रोध आया, उसने उस इंसान को अपने दरबार में बुलाया और उसको बोला, तू इतना बुरा इंसान है, तेरा इतना बड़ा कर्जा माफ़ हुआ, तुझे चाहिए था तू किसी का छोटा सा कर्जा क्षमा कर देता, तूने इसको जेल में डलवा दिया। तब उसने लिखा है, ही सरेंडर्ड हिम इन टू द कस्टडी ऑफ द टॉर्मेंटर, उसने टॉर्मेंट करने वालों के हाथ में उसे दे दिया। आपको मालूम है टॉर्मेंटर कौन है? ये बदरुए हैं, छोटी छोटी शैतानी। जब आप चिंता करते हो आपको टॉर्मेंट करती हैं, जकड़ती हैं आपको अंदर से, आपकी आपके साइकिक रेलम को, आपकी साइकोलॉजिकल लाइफ को अंदर से जकड़ लेती हैं। आप डरते हो, भयभीत होते हो। आज आपका जो आज है ये कभी आपने नहीं जिया, क्योंकि आपने हमेशा कल की चिंता की है। और जब आपका कल आज बन के आया आपके पास, फिर आपने उस आज को नहीं जिया, फिर आपने अगले कल की चिंता की। यीशु मसीह जबरदस्त सिद्धांत सिखा रहा है। आप मसीही हो, यीशु मसीह के चेले चेलियां हो, बेटे बेटियां हो, फिर भी जगत की तरह जी रहे हो, फिर भी पैसे के पीछे दौड़ रहे हो, फिर भी सांसारिक चीज़ों की अंधाधुंध दौड़ में लगे हो। आपने उस जीवन का आनंद तो लिया ही नहीं जो यीशु मसीह देने आया है। कसरत का जीवन सुन रहे हो आप? चोखा जीवन। आपको मालूम, लोगों को जकड़ा हुआ है। लोग प्रभु के लिए क्यों नहीं दे पाते मालूम आपको? क्योंकि कंजूसी की रूह है अंदर। और ये सारी चीजें जुड़ी हुई हैं इन वरी से, चिंता से। ये जो चीजें आपको बता रहा हूं, इनके संग कनेक्शन है उन चीजों का। आप अपना जीवन पहले की तरह ही चला रहे हो, जैसे पहले आप चतुराई चलाकी से जीते थे। प्रभु में आने के बाद भी जीवन शैली बदली नहीं है, वैसी ही है। तो टॉर्मेंटर, बहुत सारे लोगों के अंदर से मैंने ये बदरुएं निकाली हैं, ये टॉर्मेंट करती हैं। भाई और बहनों, बहुत खतरनाक डीमंस हैं, चिंता के डीमन। शैतान टॉर्मेंट करने के लिए भेजता है लोगों को। हालेलुया। प्रभु कहता है हमें चिंता नहीं करनी। जब आप चिंता करते हो ना,
छोटी छोटी चीज़ों की फिक्र है, चिंता है, बुरा हाल है आपका, आप अनाथ की तरह जी रहे हो। यीशु मसीह ने कहा मैं तुम्हें अनाथ नहीं छोड़ूंगा, मैं पिता से प्रार्थना करूंगा, वो पवित्र आत्मा भेजेगा। आपको मालूम पवित्र आत्मा हमारा पिता है, हम ऑर्फन नहीं है। लेकिन जब आप चिंता करते हो, वरी करते हो, संसार के लोगों की तरह जीते हो, पैसे के लिए मरु मरु करते हो, आप ऑर्फन हो। आप एक यतीम की तरह जीवन जी रहे हो, क्योंकि आपको मालूम ही नहीं है आपका स्वर्गीय पिता सब कुछ मुहैया करेगा, सब कुछ कर सकता है आपके लिए। केवल वैसे माना है आपने, पर प्रैक्टिकली नहीं माना उसको। तो एक यतीम की तरह मत जिए, आपका एक पिता है स्वर्ग में। ये पिता के विरुद्ध क्राइम है, आपको मालूम। यीशु मसीह यही सिखा रहे हैं, जब आप चिंता करते हो पिता के विरुद्ध पाप करते हो, क्राइम करते हो। और फिर यीशु मसीह क्या सिखा रहे हैं, आप दूसरे मनुष्यों के विरुद्ध में पाप करते हो चिंता करके। फिर यीशु मसीह क्या बता रहे हैं, आप प्रकृति के विरुद्ध में पाप करते हो। ये सब चीज़ें यहीं पे सिखाई प्रभु ने। परमेश्वर के विरुद्ध पाप है, मनुष्य के विरुद्ध पाप है, प्रकृति के विरुद्ध पाप है, और आपके पास जजमेंट नहीं है। सेंसलेस हो आप चीज़ों को जज नहीं करते आत्मा में। और ये आपको मालूम मेंटली कितना क्रूअल होता है वरी करना, ये मेंटल क्रूएलिटी है, टॉर्चर है ये बहुत बड़ा। आप दूसरों को इन्फेक्ट करते हो। चिंता से भरा हुआ एक विश्वासी किसी मंडली में जाता है और पहले तो गवाही देगा बड़ी जलाली, लेकिन बाद में चिंता की बातें करके दूसरे लोगों को इन्फेक्ट करेगा, क्योंकि चिंता का सिंड्रोम, चिंता की बीमारी निकली नहीं है अंदर से। यीशु मसीह चिंता करने वाले को क्या कहता है, यीशु मसीह मूर्ख कहता है, फूलिश। यीशु मसीह कहते हैं वट एवर इज गोइंग टू हैपन कैन नॉट बी स्टॉप बाय वरिंग, एंड इफ इट डजेंट हैपन देयर इज नथिंग टू वरी अबाउट इट। शुड एडवर्सिटीज एक्चुअली कम, वन मे स्टिल बी विक्टोरियस बाय ट्रस्टिंग इन गॉड। यीशु मसीह सिखा रहे हैं कि तेरे जीवन में बहुत सी ऐसी बातें जिनके लिए तू डरता है वो होंगी ही नहीं, वो तेरे इरेशनल फियर हैं। तो जब वो तेरे जीवन में घटेंगी नहीं तो तू क्यों चिंता करता है। और फिर यीशु मसीह बताते हैं यदि तेरे जीवन में कुछ ऐसी बातें घटेंगी, कुछ ऐसी चीज़ें तेरे जीवन में आएंगी पिता की ओर से, जो पिता चाहता है तो उनके बीच में से होके गुजरे, तो फिर डरने की क्या बात है। वो तुझे मैच्योर करने के लिए, लर्निंग प्रोसेस के लिए है। हालेलुया। तो देखिए दुनिया की किंगडम अलग है और पिता की किंगडम अलग है। आप दो किंगडम में जीते हो, कभी इस किंगडम में घुस जाते हो, कभी उस किंगडम में घुस जाते हो। तो पिता की किंगडम में आप जीते पता क्यों नहीं हो, क्योंकि पिता की किंगडम आपको डेली ढूंढनी पड़ती है। डेली आपको डेली क्या करना है, मसीह के मन को पहनना है, माइंड ऑफ क्राइस्ट। आपको डेली अपने देह को क्रूस पे चढ़ाना है, आपको डेली तंग फाटक में से प्रवेश करना है, डेली सकरे मार्ग पे चलना है, डेली क्रूस उठाना है, डेली रोमियो 12 अध्याय का 2 वचन जगवेदी पे अपनी देह को चढ़ाना है, जीविता मन भावता पवित्र बलिदान करके। डेली आपके ऊपर किंगडम खुलेगी। किंगडम ऐसे नहीं ग्रांट कर देगी आपको, किंगडम खोजने वालों को मिलती है। परमेश्वर का राज्य में वही लोग जीते हैं जो खोजी हैं। ईसाई लोग नहीं जीते जिनके अंदर कलाम घुसता ही नहीं है, जो पैसे को, मनी को वैल्यू देते हैं ज़्यादा प्रभु से। मनी को वैल्यू देते हैं इसीलिए छोटी सी भेंट प्रभु के लिए देते हो आप, 10 रुपये इसीलिए देते हो, क्योंकि आपका वैल्यू सिस्टम अलग है। भाई और बहनों, मैं जब प्रभु में आया मैंने अपना जीवन दे दिया था पूरा, क्योंकि मैंने प्रभु का दीदार पाया, दर्शन पाया। जिसको प्रभु का दीदार मिलता है ना, जीवन उसी का बदलता है। एनकाउंटर चाहिए आपके जीवन में। जब एनकाउंटर होगा
तो पता लगेगा कि दुनिया का पैसा कुछ भी नहीं है। फिर आख दिली से दोगे यतीमों को, विधवाओं को, गरीबों को। फिर आप यीशु मसीह के सुसमाचार के लिए फिर आख दिली से बीजोगे, क्योंकि आपको परमेश्वर के राज्य की कुंजी मिलेंगी। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। ब्रदर अमन जी, पिता चिंता नहीं करता हमारी। पिता, वाई वुड गॉड वरी? ये गाने गलत है। गॉड केयर्स फॉर अस, गॉड इज नेवर वरीड अबाउट अस, गॉड विल नेवर वरी, ही इज द सॉवरेन किंग ऑफ द यूनिवर्स, वाई वुड ही वरी? पिता क्यों चिंता करेगा? गीत है ना, करता हूँ मैं तेरी चिंता, तू क्यों चिंता? तो चिंता चिंता दोनों बराबरी हैं, पिता क्यों चिंता करेगा भाई? पिता तो सर्वशक्तिमान है। हालेलुया, पिता ने तो ब्रह्मांडों को रचा है। गॉड केयर्स फॉर अस, हालेलुया, ही डजंट, ही इज नॉट वरीड अबाउट अस। वरीड है इंसान जमीन के ऊपर, हालेलुया। तो भाई और बहनों, अपना जीवन प्रभु को अर्पण करो। प्रभु को बोलो मेरी आंखें खोल, मेरा जो जीवन का वैल्यू सिस्टम है ना, ये चेंज कर। मुझे किंगडम, किंगडम राज्य, किंगडम मैन एंड किंगडम वुमन बना सचमुच में। हालेलुया, हालेलुया। भाई और बहनों, आज प्रार्थना करें अपने जीवन के लिए। प्रभु से कहें, मैं वरी करना, चिंता करना छोड़ता हूँ। चिंता से डर पैदा होगा, डर से मौत। हालेलुया। आइए यीशु मसीह के नाम में प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, मैं जितने लोग ऑनलाइन हैं उन सब के लिए, और जितने इस वचन को बाद में सुनेंगे उन सब के लिए प्रार्थना करता हूँ। प्रभु, एक ऐसा रेवोल्यूशन आए तेरे लोगों में कि तेरे लोग चिंता करना छोड़ें और तेरी ओर निहारें, उनकी आंखें तेरी ओर लग जाएं टकटकी की तरह। प्रभु, तेरे राज्य को खोल, तेरे किंगडम को खोल। खुदावंद, तेरी किंगडम में जीना सिखा लोगों को, तेरी किंगडम को ढूंढना सिखा लोगों को, तेरे राज्य की कुंजियां दे लोगों को। हम तेरा धन्यवाद करते हैं, तेरे नाम को ऊंचा करते हैं, तेरे लहू के साए के नीचे आते हैं। हालेलुया, यीशु मसीह के नाम में इस प्रार्थना को हम मांगते हैं, आमीन। सबको जय यीशु मसीह की।